अच्छा, तो अभी आप देख रहे हैं हमारे फार्म की हिफ़्ज़ जो हमने इस साल ब्रीडिंग सीज़न के लिए तैयार की हैं। हमारी ख़ुद की ब्रीड है फार्म की माशाल्लाह। इनका बॉडी वेट 355-50 kg है। अभी हम इनको वंडा दे रहे हैं। हमारा एक वर्कर है, वो आपको इन्फॉर्म करेगा। कितना वंडा दिया है आपने इनको? 424 होगा। हाँ जी सर। पर हिफर जी पर हिफर अभी हम 4 kg इनको ना वंडा दे रहे हैं। तो माशाल्लाह ये दिन में 2 kg 1.70 kg वेट गेन कर रही हैं। तो ये हमारा ब्रीडिंग सीज़न सक्सेसफुल जाएगा। हालांकि आप देखेंगे इनमें क्रॉस बहुत ज़्यादा है, फिर भी हमने अच्छा वेट लिया इनसे।